स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं आपके कीबोर्ड के अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। ये कीबोर्ड है। मैं आपको सभी कुछ इसकी डिटेल दूंगा कि कितने रुपए का आता है, कैसा है, क्या मैं आपको कंप्यूटर में, मोबाइल में सब कुछ मैं सेटअप करके दिखाऊंगा कि वाटरप्रूफ है या नहीं है, इसकी क्वालिटी कैसी है, ये चलता कैसा है, तो सब कुछ आपको बताऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो वही प्रेस कर लिया और लाइक करके जरूर दीजिए। ये रहा इंटेक्स का बॉक्स। मैं इसको ओपन करता हूँ। पैकिंग तो बहुत बढ़िया दिख रही है इसकी। मैंने खोला था ना इसको तो वो वायरिंग में ठीक तरीके से फोल्ड नहीं की थी। मैं पहले आपको इसके डिटेल दिखा देता हूँ, कौन सी मॉडल कंपनी का है, कौन सा क्या। यह है इंटेक्स का कोरोना प्लस यूज कीबोर्ड। वायरस वाला कोरोना नहीं, ये है कोरोना प्लस। मॉडल नेम इसका कोरोना प्लस, आप देख सकते हैं। कोरोना प्लस का ये इंटेक्स का है। आपको जो 320 350 के समथिंग के मिल जाएगा। वाटर प्रूफ है ये, रबर स्लिप फुट पैड और हाई स्पीड इसमें चेक वर्ड सरफेस डिजाइन है, स्क्रीन प्रिंटिंग, एंटी स्प्लैश डिजाइन। मॉडल नंबर इसका ये रहा। अगर आपको यही खरीदना हो तो ये रहा इसका मॉडल नंबर। वीडियो पोस्ट करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप देख सकते हैं ऐसे ही। चलिए इसको हटाते हैं, अब कीबोर्ड को देखते हैं हम। भाई कीबोर्ड तो बहुत अच्छा है, बाइड भी इसकी अच्छी है बस, बट ज़्यादा खास नहीं है। 300 रुपये में ठीक ठाक मिल जाती है। कीबोर्ड में भाई बहुत ही स्मूथ चल रहा है, स्मूथनेस बहुत है इसमें। रबड़ का है, हाँ लिखा तो सही था। वाटर प्रूफ टेस्ट नहीं किया हमने, वाटर प्रूफ टेस्ट करें क्या भाई? 300 रुपये में नहीं लगता कोई वाटर प्रूफ देगा। फालतू में अपना कीबोर्ड भी खराब हो जाएगा, पैसे देते जाएंगे। भाई कीबोर्ड तो बढ़िया है, मैंने चेक कर लिया। मैं आपको और एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। मेरे पास लैपटॉप या कंप्यूटर वगैरह तो नहीं है जिसमें आपको चेक करके दिखाऊँ। मैं आपको मोबाइल में चेक करके दिखाता हूँ। मेरे पास कंप्यूटर तो है नहीं, मैं कंप्यूटर में चेक करके तो मैं आपको मोबाइल से OTG कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। उसमें चेक करके दिखा देता हूँ कैसा चलता है। पहले इसकी OTG सेटअप ऑन। ऑन हो गया, आपको दिख रहा होगा। मैंने कनेक्ट कर लिया है इसमें, देख रहे हो आप कितना स्मूथ चल रहा है। देखिए आप देख पा रहे हो कितना स्मूथ चल रहा है। मैं अपना नाम लिख रहा हूँ, ये मेरा चैनल का नाम है। देख रहे हो आप कितना स्मूथली चल रहा है। तो चलिए, आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करके जरूर जाइएगा, क्योंकि कोई भी न्यू वीडियो अपडेट्स हो तो आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। धन्यवाद।